हेलो गाइस, मेरा नाम सुनील जैसे कि आप देख रहे हैं ब्लैक स्मोक दे रही है। ये देखो। देख सकते हैं आप, इसने ब्लैक स्मोक दिया है बहुत सारा। हम अगर आपकी गाड़ी डीजल है, अगर वो भी स्मोक दे रही है, सबसे मैं पहले एक तरीका बताऊंगा जो आसान तरीका है थोड़ा चेक करने का, मतलब कि अगर उसमें दिक्कत नहीं है। जैसे मैं इंडक्टर इंडक्टर चेक करूंगा सबसे पहले, इंडक्टर की बैक लीकेज वगैरह नॉकिंग करती है एक्सीलेटर देते टाइम। ये देखो, तो मैं ये निकाला मैं रिटर्न का, ये सही है। इसका देखना कि तेज आ गई। देखो ये देखो, इन सब में किसी में नहीं है, इन सब में देखो कि तेज आ रहा है। ये आना नहीं चाहिए ऐसा, इंजेक्टर में दिक्कत है। तो देखो इसमें सही है, ऐसा आना चाहिए नॉर्मल है। बैक लीकेज बहुत ज़्यादा है इसमें, तो इंजेक्टर चेंज करने पड़ेंगे। अगर आपका बजट नहीं है इंजेक्टर का तो